बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट दोल पूर्णिमा प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग आउपटे माड़ी आसुछि लू एथर तांडव रचिब लू भयंकर चेतावनी सतर्क सूचना मार्च देशवासी को सिझाइब लू 47 डिग्री पर्यंत पहुंची पारे तापमात्रा वर्षा पर पुणी आकाशरू खसिब खंड खंड निया वृद्ध और शिशु सावधान घरू बाहर मना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तबे या कोई कोन रहिछि डिटेल्स इंफॉर्मेशन आज रो वीडियो रे जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर संग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखता तबे आसंता 7 तारिख दोल पूर्णिमा रे राज्यर विभिन्न स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा हेबाकु थिबा बेले किछि स्थान में प्रबल वर्षा हेबो। पश्चिम ओडिशार अधिकांश जिले में वर्षा हेबार संभव रहिछे तेबे वर्षा संग को बिजुली घड़घड़ी मध्य संभव रहिछे। पश्चिमा झड़ और ईस्टर्न डिस्टर्बांस प्रभाव में एही वर्षा हेबाकु थिबा बेले एहार प्रभाव वृद्धि हेबार मध्य आशंका रहिछे। पानीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार आसंता 7 तारिख में झारसुगुड़ा संबलपुर सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज जिले में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेबार आशंका रही। अन्यपटे आसंता 5 दिन मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में स्वाभाविकठारू तापमात्रा अधिक रहिबो। किछि स्थान में स्वाभाविकठारू 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस अधिक रहिबार संभव रही। तेबे गत 24 घंटे राज्यर 10टी स्थान में तापमात्रा 37 डिग्री किंबा याठारू अधिक रेकर्ड कर जाइछे। भुवनेश्वर झारसुगुड़ा संबलपुर रे तापमात्रा 37.8 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइछि बोली पानीपाग केन्द्र सूचना दैछि। आउ सेपटे मार्च मासरे अनुभूत हेबो प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव। प्रथम सप्ताह राज्यर अनेक स्थान में दिन तापमात्रा 3 ରୁ 5 डिग्री जाए बढ़िबा संभव रही। एबे मार्च मासरे स्वाभाविकठारू अधिक ताती अनुभूत हेबो। मार्च ରୁ मे मास मध्य राज्य में दिन तापमात्रा स्वाभाविकठारू अधिक रहिबार संभव रही। तेबे राज्य में चलित ग्रीष्म ऋतु ग्रीष्म प्रभाव अधिकांश स्थान में 50% रु यथेष्ट अधिक रहिबार संभव रही। तेबे भारत में ए वर्ष आगुआ भीषण गरम अनुभूत हेबो। मार्च रू ही लू आसी देशवासी को सिझाइब एपरी पूर्वानुमान करिछि पानीपाग विभाग।